हेलो एवरीवन। एसएससी सीएचएसएल 2019 का जो रिजल्ट आने वाला है टीयर टू का, वो आप सभी जानते हैं कि कब आने वाला है। उसी के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा, जिस जो कि टीयर टू में क्वालिफाई कर पाएंगे। टीयर टू क्वालिफाई करने के लिए टीयर वन और प्लस दो दोनों के मार्क्स यहाँ पे जो होने होते हैं, तो इसी बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अगर आपके कितने मार्क्स बन रहे हो तो सिलेक्शन पक्का हो सकता है, इसके बारे में भी यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं एसएससी सीएचएसएल 2020 का टीयर टू का रिजल्ट कब आने वाला है। तो यह 30 सितंबर 2021 को टीयर टू का रिजल्ट आएगा और इसी दिन एसएससी सीएचएसएल 2018 का, यहाँ पे सॉरी 2019 होगा, और 2018 का मेरिट लिस्ट भी यहाँ पे रिलीज किया जाने वाला है एसएससी के वेबसाइट पे, एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट, आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पे इसका जो फाइनल रिजल्ट है सी एच एस एल 2018 का, वो 30 सितंबर को ही रिलीज किया जाएगा। उसके बाद यह उसी दिन 2019 के टीयर टू का भी रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो इसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना हो सकता है एक क्वालिफाई करने के लिए, टीयर टू में क्वालिफाई करने के लिए, एक फाइनल मेरिट के लिए। फाइनल मेरिट बहुत ज़रूरी है। यदि आप इसको क्वालिफाई कर पाते हैं और मार्क्स आपके कम ही रह जाते हैं तो इसको आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, तो फिर आपकी जॉब नहीं सिक्योर हो सकती है। तो इससे पहले हम यहाँ पे वैकेंसी देखेंगे कि इस साल की वैकेंसी कितनी है 2019 की। तो टोटल वैकेंसी यहाँ पे 4893 है। आप सभी यहाँ देख रहे होंगे टोटल वैकेंसी कितनी है, 4893। पिछली बार के कंपेयर में थोड़ी सी कम है। पिछली बार यह 57 के आसपास में थी, जो 2018 में वैकेंसी, जिसका फाइनल मेरिट लिस्ट 30 सितंबर को आएगा। और इसका भी टीयर टू का रिजल्ट 30 सितंबर को ही आने वाला है। और यह उससे पहले ही हो सकता है, एक दिन पहले रिलीज किया जा सके या फिर उसी दिन जरूर आएगा। तो वैकेंसी के अनुसार वैकेंसी यहाँ पे देख रहे होंगे कि 2018 के अपेक्षा 2019 में वैकेंसी लगभग 1000 के आसपास में कम हुई है। तो इसका जो सीधा सा इफेक्ट होगा वो कहाँ देखने को मिलेगा, वो मेरिट लिस्ट में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसका कट ऑफ टीयर वन के लिए क्या गया था और पिछले साल का कट ऑफ क्या गया था टीयर वन का और टीयर टू का, उसी के अनुसार ही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पिछले साल के लिए यह टीयर वन का कट ऑफ आप देखें तो इस साल 2019 के लिए 2019 का टीयर वन का कट ऑफ है। इस साल के लिए यह कट ऑफ गया था, देखिए आप, जनरल कैटेगरी के लिए 159 यानी कि 160 के अप्रॉक्स, और एससी कैटेगरी के लिए 136, एसटी के लिए 127 मान लें, और ओबीसी कैटेगरी के लिए देखें तो यहाँ पे 156.1 यानी कि 156। और ईडब्ल्यूएस जो कि हमेशा ओबीसी के आसपास में रहता है, वो भी इस बार लगभग 7 नंबर कम ही है कट ऑफ में टीयर वन के मामले में। इसी चीज़ के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो ये था टीयर वन का कट ऑफ, जो पिछले साल से कितना अधिक है यह भी हम देखेंगे। पिछले साल यह 138 के अप्रॉक्स में था, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना मार्क्स इंक्रीज हुआ है। यह जनरल कैटेगरी के लिए 136 था, 136 से बढ़ के 156, यानी कि सभी कैटेगरी में लगभग 20 मार्क्स का इंक्रीज हुआ है। तो इसी के अनुसार आपके मेरिट में भी जरूर देखने को मिलेगा कितने कम हुए हैं और कितने बढ़े हुए हैं। लेकिन एक बात जो यहाँ पे रही है, क्योंकि सीजीएल 2019 का भी यहाँ पे डीवी चल रहा है और 2018 के स्टूडेंट्स भी जो हैं वो इसमें ज़रूर होंगे, क्योंकि इसका एग्ज़ाम पहले लिया गया था। फिर से 2018 सीएचएसएल के भी कैंडिडेट इसमें ज़रूर होंगे, जिसका कि मेरिट 30 सितंबर को आ जाएगा। तो वो तो कैंडिडेट्स इसके आगे के स्किल वगैरह में भाग तो नहीं लेंगे, तो इसके वजह से फाइनल मेरिट को जरूर यहाँ पे कुछ ना कुछ कम होगा, ये भी फिक्स है। तो देखते हैं पिछले साल का जो कट ऑफ रहा है टीयर वन और टू के लिए 2018 के लिए। यहाँ पे देखें 2018 का टीयर वन और टू का कट ऑफ है, जो जनरल कैटेगरी के लिए 119 गया है, ओबीसी कैटेगरी के लिए 167। आप जानते हैं कि यदि यह पिछले साल इसका 136 कट ऑफ था, तो यहाँ से देखें कि कितना आपको लाना था टीयर टू में क्वालिफाई करने के लिए। तो आपको यहाँ से लगभग 31 नंबर पे जो लाया वो क्वालिफाई हो गया टीयर टू के लिए। लेकिन क्या मेरिट लिस्ट के लिए इतने मार्क्स सफिशियंट है, इनफ है? बिल्कुल नहीं, इतने नंबर से आपके मेरिट नहीं बन पाएंगे। लेकिन उसी प्रकार से हम यहाँ पे दो भागों में देखेंगे। एक
पहला जो कि टीयर 2 क्वालिफाई हो और दूसरा जो फाइनल मेरिट के लिए एक सिलेक्शन के लिए नंबर चाहिए। तो यहाँ पे क्वालिफाई होने के लिए जनरल कैटेगरी के लिए 195 के आसपास में यदि आपके मार्क्स आ रहे हैं 2019 में तो आप क्वालिफाई हो जाएंगे, लेकिन मेरिट लिस्ट के लिए यही नंबर आपके 226 प्लस चली जाएगी, यह कैसे भी चला जाएगा। वहीं ओबीसी कैटेगरी के लिए बात करें कि टीयर 2 में क्वालिफाई तो हो जाएंगे आप इतने नंबर ला के, 185 मार्क्स यदि आप ला दे रहे हैं, यानी कि टीयर 2 में जो कट ऑफ गया है 156 और इसमें आप लगभग 30 नंबर ऐड कर लें तो आप टीयर 2 क्वालिफाई हो जाएंगे। लेकिन मेरिट लिस्ट इतने पे तो बिल्कुल नहीं बनने वाला है, तो फाइनल सिलेक्शन जो स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग होगा उसके बाद तो आपको जरूर इसके आसपास में नंबर लाने होंगे, 220 प्लस ही रहेगा आपका मार्क्स। तो आप मेरिट लिस्ट के लिए आप सिक्योर हैं कि आपकी संभावनाएं 80% प्लस है कि आप इसमें क्वालिफाई हो जाएंगे मेरिट लिस्ट के लिए। ठीक उसी प्रकार AWS कैटेगरी के लिए भी यह मार्क्स 182 प्लस रहने वाला है और फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए ओबीसी के पास नहीं जाएगा। ओबीसी से फाइनल मेरिट लिस्ट में यह नंबर बिल्कुल भी कम नहीं होगा, एक नंबर का आप यहाँ पे कमी 1-2 नंबर का देख सकते हैं, क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट में ये जो जितने मार्क्स हैं वो अप्रॉक्स में सभी आसपास में चले जाते हैं, बस SC/ST कैटेगरी के लिए छोड़ के। SC कैटेगरी की बात करें तो SC कैटेगरी के लोग यदि यहाँ पे 170 के आसपास में 176 जो मैंने एक अनुमान लगाया था 176 से 178 के बीच मार्क्स ला देंगे टीयर 2 में क्वालिफाई होके, तो उनका भी यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा टाइपिंग के लिए, ना कि मेरिट लिस्ट के लिए। मेरिट लिस्ट के लिए इन्हें भी कैसे भी करके 215 प्लस करना पड़ेगा, फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए 210 प्लस तो आराम से करना पड़ेगा। और ST कैटेगरी के लिए भी यह मार्क्स 166 के आसपास में रहने वाला है टीयर 2 क्वालिफाई के लिए, और फाइनल मेरिट के लिए यह जो मार्क्स है 205 प्लस यदि करेंगे तब जाके फाइनल मेरिट लिस्ट में के लिए सिक्योरिटी है। ये मार्क्स जरूर इससे कम भी हो सकता है, जो फाइनल मेरिट के लिए जो मार्क्स यहाँ पे आप देख रहे हैं वो कम हो सकता है, लेकिन एक सिक्योरिटी के लिए आपके मार्क्स जो होने चाहिए इनफ होने चाहिए। तो उसी के लिए यह आप यहाँ पे देख लिए कि टीयर 2 में क्वालिफाई होने के लिए और मेरिट लिस्ट के लिए, यानी कि आप स्किल टेस्ट जो डिस्क्रिप्टिव का पेपर हुआ है, यदि जिन भी कैंडिडेट ने ये जो सिर्फ यहाँ पे कट ऑफ पार किया है, जो यहाँ पे आप कट ऑफ देख रहे हैं, यहाँ पे अगर कट ऑफ पार किया है तो उन्हें ज़्यादा मार्क्स लाने पड़ेंगे टीयर 2 में। अगर जनरल कैटेगरी के 160 है किसी का मार्क्स तो यहाँ पे उसको कम से कम 70 के आसपास में मार्क्स लाना पड़ेगा। सॉरी, जनरल कैटेगरी के लिए सही है। ओबीसी कैटेगरी के लिए भी यह मार्क्स बिल्कुल कम नहीं होने वाला है, यह 65 के आसपास में 65 या फिर 65 टू 69 के आसपास में नंबर लाएंगे टीयर 2 में, यानी कि जो डिस्क्रिप्टिव हुआ था तभी जाके वो फाइनल मेरिट के आसपास पहुंच सकते हैं। और EWS कैटेगरी के लिए भी यही रहेगा, इससे कम बिल्कुल नहीं होगा। तो इतने मार्क्स हैं तो आप सिक्योर हैं कि आप जरूर क्वालिफाई कर पाएंगे और आपकी जॉब जरूर सिक्योर हो पाएगी, क्योंकि जो इस CGL CHSL के कैंडिडेट्स हैं वो जरूर बाहर हो जाएंगे जिनका सिलेक्शन पिछले वाले एग्जाम में हो जाएगा। और यहाँ पे एक न्यू अपडेट है, 5000 प्लस द हिंदू एडिटोरियल वोकैबुलरी आप चाहते हो जनवरी से जून तक का यह कलेक्शन है, जिसमें आपको मिलेगा ऑल वर्ड्स, सभी वर्ड्स जो द हिंदू एडिटोरियल के होंगे उसके 3-4 साइनोनिम्स हर एक वर्ड के होगा, एडियम्स एंड फ्रेजेस, वर्ड डेफिनेशंस। यह लगभग 5000 के आसपास में वोकैब्स है जो कि आपके SSC के एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो इसे आप डाउनलोड करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल में दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और डेली इस चैनल पे विजिट करके आप द हिंदू एडिटोरियल वोकैबुलरी का PDF डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें कि लगभग 25 के अप्रोक्स में वर्ड्स होते हैं डेली। तो यही था इस वीडियो में। तो आपको वीडियो यदि पसंद आए तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, फिर धन्यवाद।